यही वो बोरा का पौधा है जिसे हम लोग अपने दूसरे अभी पॉट में लगाने वाले हैं। तो ये वाला देख सकते हैं आप लोग। तो ये अभी हमारे पास 5-6 पौधे हैं जिसे हम लोग अभी लगाने वाले हैं। तो चलिए हम लगाते हैं। और देख सकते हैं आप लोग, हम लोग जो उस दिन नर्सरी से लाए थे फूल, तो ये रहा, वो खिल रहा है अभी इतने छोटे से में ही। और एक तो ये रहा जो कि कल खिलेगा, ये पीला वाला है। और ये रहा ऑरेंज, ये भी बहुत छोटा है इसलिए इसे अभी टाइम लगेगा। हम इसे छोटे से किसी पॉट में लगा देंगे, ये बहुत बड़ा गमला है इसके लिए। तो चलिए हम जल्दी से अपने बोरा के पौधों को लगाते हैं। तो इसी पॉट में हम लोग अपने बोरा के पौधों को लगाने वाले हैं। तो इसके लिए हमें वो बोरा का पौधा को उखाड़ना होगा। तो चलिए हम अच्छा से उखाड़ लेते हैं उसे। तो हमने अपने पूरे बोरे के पौधे को उखाड़ लिया अच्छी तरह से। देख सकते हैं आप लोग, इसके जड़ में मिट्टी लगा हुआ है। तो अब इसे हम लोग दूसरे पॉट में लगाने वाले हैं, जो कि ये रहा हमारा दूसरा पॉट। तो ये अभी सूखा हुआ है, तो इसे अच्छी से हम इसमें गड्ढा करके लगाने वाले हैं। तो चलिए हम लगाते हैं जल्दी से।
तो अभी हमने अपने 6 बोरे के पौधों को लगाया है। तो अभी ये 2 बज चुके हैं। तो हम लोग इसे दूसरे पॉट में लगाने वाले हैं। तो देख सकते हैं आप लोग कितना अच्छा लग रहा है। और इसमें हम लोग थोड़ी देर में पानी भी देंगे इसे लगाने के बाद। तो चलिए हम ये 2 पौधों को लगाते हैं जल्दी से। तो हमने अपने 2 बोरे के पौधों को भी लगा लिया है इस पॉट में। तो चलिए अब इसमें बारी है पानी डालने की। तो हम इसमें पानी भी अब जल्दी से डाल देते हैं।